हेलो जी, वेलकम बैक। सो फ्यू डेज़ बैक मैंने DJI Osmo Action कैमरा की एक वीडियो डाली थी और उस कैमरा को लेने के बाद अब मुझे एक मोटो ब्लॉगिंग सेटअप चाहिए था जिसमें मैं एक माइक अटैच कर सकूं। तो मैंने उसके लिए DJI Osmo Action के लिए जो कंपैटिबल अडेप्टर है वो मैंने परचेज़ किया है। इसमें आप एक माइक लगा सकते हैं 3.5 mm जैक का, और रिकॉर्डिंग के लिए भी है इसमें ऑप्शन, सो यू कैन डू बोथ थिंग्स एट द सेम टाइम। ये प्लग इन होता है कैमरे के साथ। सो so I'm going to show some footage, and then eventually I will share my experience how exactly it is really good for motovlogging or not. So let's find out. तो गाइस पहले मैंने ये एक माइक लिया था। ये मैंने Amazon.in से लिया था और ये कॉस्टेड में अराउंड 200 रुपीज़। तो ये माइक तो बिल्कुल भी वर्क नहीं किया, इवन दो ये मेरे फ़ोन पे वर्क नहीं करता है। और ये एक TRRS माइक है। You know there are 3 rings, so it is called TRRS. If there are 2 rings, it will be called TRS. सो ये बिल्कुल भी वर्क नहीं किया, इसमें कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। तो इसीलिए मैंने क्या किया, मैंने एक रोड का माइक ऑर्डर किया विच इज़ क्वाइट पॉपुलर फॉर यूट्यूबर्स। दिस इज़ द माइक विच आई वाज टॉकिंग अबाउट। ये एक रोड का माइक है। तो ये काफ़ी पॉपुलर है, इसका साउंड बहुत ही अच्छा आता है। हर मोटिव व्लॉगिंग में आई हैव सीन अ लॉट ऑफ वीडियोज़ फॉर दिस माइक। इट इज़ क्वाइट आई वुड से इट इज़ costlier, but it is worth going with the premium products which will last a lot longer and give you a good sound clarity. तो दोस्तों मैंने माइक स्टार्ट कर दिया है। अडेप्टर मेरा Cynova का अटैच है और माइक भी जो मेरा रोड का माइक है। अब मैंने अपना ग्लास ऊपर कर रखा है। अब ग्लास ऊपर करके आई एम स्पीकिंग। सो हवा भी काफ़ी चल रही है आज, तो आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा कि कैसा साउंड कर रहा है Cynova अडेप्टर के साथ। और इसके बाद अब मैं क्या करूँगा, ग्लास को नीचे करके माइक को टेस्ट करूँगा, जिससे मुझे एक अच्छा आइडिया हो जाएगा कि ये माइक कैसे साउंड कर रहा है। अभी मैं एक ग्लास ऊपर करके थोड़ा तेज़ स्पीड पे चलता हूँ, इससे आपको एक साउंड का अंदाज़ा हो जाएगा। हवा काफ़ी चल रही है यहाँ पे, 70-80 पे चला रहा हूँ मैं अभी ग्लास ऊपर करके। तो अब मैं क्या करता हूँ, ग्लास को नीचे कर लेता हूँ, उससे एक साउंड का ना आइडिया हो जाएगा अच्छा खासा। गाइस अगर ये अच्छा साउंड नहीं करेगा तो इट वुड बी अ बिग डिसअपॉइंटमेंट फॉर मी, बिकॉज आई एम पुटिंग अ लॉट ऑफ एफर्ट्स टू गेट समथिंग वेयरिंग माय वॉइस इज क्लियर इनसाइड द हेलमेट, बिकॉज मोटो व्लॉगिंग के लिए बेसिक चीज़ वही है जो सबसे ज़्यादा काम आएगी for my future rides in this quarantine or lockdown time. I am trying my best to have my setup so that in future when I go for a ride मैं easily जा सकूँ और मुझे माइक वाइक के लिए, मुझे अडेप्टर के लिए, मुझे स्पेशली मोटो व्लॉगिंग सेटअप के लिए मुझे इतना ज़्यादा स्ट्रगल ना करना पड़े। अब देखते हैं 80-90 की स्पीड में ही साउंड अच्छा आ जाएगा तो इट विल बी गुड। तो आई एम डन विद द टेस्ट गाइस। So guys, I'm back and I have taken some videos and I'm going to show you exactly how does it perform. So let's see. A few moments later. Guys, thank you for being with me till now. So I have watched the entire video which you must have seen already. So my verdict, if you ask me, when the glass is up the mic is performing well apart from the wind issue, but when the glass is down there is a lot of echo and the sound is not clear at all.
and this is considering the fact that this is the only option we have for the mic adapter. I am definitely not going to suggest anyone to go with DJI Osmo Action if you want to motovlog with this camera. But if you want to go outside, you want to walk and then make the vlog of yours, then definitely you can use this mic adapter. But while motovlogging, this is not the best choice. I would rather say that you should go with GoPro Hero 7 Black or GoPro Hero 8 Black if you have more budget. So that's all from the today's vlog. I wanted to keep it crisp and simple. That's what I did. I really hope you have a good time, and I'll see you really soon.